लो जी, हुण असीं नहर अपर चनाब दा जिहड़ा नवां सिलसिला सी, पहले तां असीं पुराने पुल ते खलोते सां लहिंदे पासे, हुण असीं लहिंदे पासे तों चढ़दे पासे वल आए हां ते नहर दा जिहड़ा नवां पुल ए इत्थे इस वेले असीं खलोते हां। बड़ा खूबसूरत मंदर, नहर दा पानी वी रवां दवां होया गां टुर रिहा है, जंगल भी नज़र आ रहा है लहिंदे पासे। ते ऐ वेखो जी अपना तुहाडे करीब जिहड़ा ना नेड़े आ मझां इस टाइम ठंडे पानी च नहा रही ने, ते क्या बात है जी। और मंजर बड़ा वधिया है, बहुत खूबसूरत है। ते दसो जी, ऐ जिथे असीं हुण इस टाइम खलोते हैं जिहड़ा नवां पुल है, ए जिहड़ा है इहदी हिस्ट्री और इहदी तारीख की दसदी सानूं, किदों इहदा सिलसिला होया? वेखो जी, जदों अयूब दौर दे विच नवें उन्हें हाइडल प्रोजेक्ट शुरू किए, समाल हाइडल, उहदे च एक आनंदीपुर सी जी चौकी मलियां, उदों फिर क्योंकि नहर उधर उच्ची सी ते पानी दा मतलब कि बहाव उधरा तेज़ करन वास्ते डैम वास्ते ते इन्ना गहरी नहर चाही गई सी। यह नवी नहर बनाई ते 1960 तो बाद इहदी जिहड़ी ना जी उदों मशीनां नाल खुदाई होई। पहलां तां हर पहली नहर दी खुदाई तां हर मैनुअली बंदे करदे रहे, ते इह 1960 दी नहर है। ते इह जिहड़ी इह किन्ना कु हिस्सा इहदे नाल फिर मुतासर होया नवां जिहड़ा? माइल्स दे विच ही होएगा? हां जी, तकरीबन 12 किलोमीटर है। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸੁੱਕ ਨਹਿਰ ਹੁਣ ਕੋਲ ਹੈ, ਇਹ 12 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਜੰਗਲ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਤੇ ਇਹਦੀ ਚੌੜਾਈ ਵੀ ਲਾ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ 400-500 ਤਕਰੀਬਨ ਫੁੱਟ ਹੋਣੀ ਚੌੜਾਈ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੀ, ਤੇ ਗਜ਼ਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਲਾ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਤਕਸੀਮ ਕਰ ਲਓ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 200 ਗਜ਼ ਉਹਦੀ ਚੌੜਾਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਜੰਗਲ ਹੈ ਜੀ, ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਚਲੋ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਆ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਵੀ ਔਰ ਪੂਰੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਈਏ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਗੱਲ ਰੇਖੇ ਦਾ ਬੜਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਬੜਾ ਇੱਕ ਲੋਕੇ ਦੀ ਨੈਚੁਰਲ। ਔਰ ਵੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਪਿੰਡ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋਇਆ ਹੀ ਅਸਲ ਹੁਸਨ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ। ਉਹ ਕੀ ਸ਼ੇਅਰ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬ? ਡਿੱਠੇ ਕਈ ਮੁਲਕ ਅੰਦਰ ਜਾਗ ਅਤੇ ਖਾਬ, ਨਾ ਡਿੱਠਾ ਮਿਸਲ ਹੁਸਨ ਆਬਾਦ ਪੰਜਾਬ, ਅਜਬ ਪੰਜਾਬ ਹਰ ਮੁਲਕੋ ਨਿਆਰੀ, ਬੇਸ਼ਤਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਿਆਰੀ। ਵੇਖ ਲਓ ਜੀ, ਨਹਿਰਾਂ ਵਗਦੀਆਂ ਨੇ, ਠੰਡੀਆਂ ਨਹਿਰਾਂ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਸਕੂਲ ਪੜ੍ਹਨੇ ਸੀ ਤਾਂ ਨਾਈਗਾ ਵੀ ਸੀ, ਇਹ ਪੁਲ ਤੋਂ ਤਕਰੀਬਨ 15-16 ਫੁੱਟ ਦੀ ਹਾਈਟ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਛਾਲਾਂ ਵੀ ਮਾਰਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਬਹਰਹਾਲ ਜੀ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਨਹਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਹੁਣ ਵਕਤ ਬੜਾ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਾਣੀ ਯੱਕ ਠੰਡਾ, ਬਰਫ਼ ਵਾਲਾ ਪਾਣੀ ਸਮਝ ਲਓ। ਅਤੇ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਯੰਗ ਸਾਂ, ਅਤੇ ਬਲਕਿ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ 6ਵੀਂ 7ਵੀਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਾਫੀ ਵੱਡੀ ਨਹਿਰ ਹੈ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉਸ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਜਰਾ ਬਾਊਟ ਆਏ ਸਾਂ, ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਕਹਿ ਲਓ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਫਿਰ ਪਾਰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੀਤੀ ਸਿਲਸਿਲਾ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਨਹਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਮੱਝਾਂ ਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਵੇਖੋ ਜੀ ਨੈਚੁਰਲ ਤਲਾਬ ਜੇ, ਅਤੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਨਹਾਏਗਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਪਾਣੀ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਫ਼ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਬਾਦੀ ਦੇ ਵੱਧ, ਅਤੇ ਨਹਿਰ ਦੇ ਕੰਢੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਥੇ ਕੱਪੜੇ ਧੋਣ ਦਾ ਵੀ ਰਿਵਾਜ਼ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਵੇਖੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ, ਇੱਥੇ ਕਰੋ, ਇੱਥੇ ਕੱਪੜੇ ਧੋਂਦੇ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੌੜੀਆਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਪਾਣੀ ਇੱਥੇ ਬੜਾ ਕਰੀਬ ਹੈ, ਨਲਕੇ ਵੀ ਕਰੇ ਸਨ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਰਿਵਾਜ਼ ਇੱਥੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦਾ ਕਾਫ਼ੀ ਸੀ। ਅਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਵਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਪਾਣੀ ਜਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਇੱਥੇ ਦਾ ਠੰਡੇ ਪਾਣੀ ਜੀ, ਮਿੱਠੇ ਪਾਣੀ, ਇੱਕ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਤੋਹਫ਼ਾ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਆਮ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਦਾ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਆਬੋ ਹਵਾ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੀ ਔਰ ਪਾਣੀ ਖਾਲਸ ਠੰਡੇ ਮਿਨਰਲ ਵਾਟਰ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਵਕਤ ਬੜਾ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਫਸੋਸ ਵੀ ਹੁੰਦਾ। ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਨਵੀਂ ਤਰੱਕੀ ਤਾਂ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਤਰੱਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟਸ ਨੇ, ਵੇਖੋ ਜੀ ਪਾਣੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਾਊਂਡਰੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ, ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਬਣੀਆਂ, ਉਹਦਾ ਪਾਣੀ ਕੈਮੀਕਲਾਈਜ਼ ਵਾਟਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵੀ ਥੱਲੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਗਰਾਊਂਡ ਵਾਟਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਕਾਫ਼ੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਹਾਲਾਂ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਬੜਾ ਮਿੱਠਾ ਹੈ। ਉਹ ਇਹ ਦੌਰਾ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਗਰੀਬਾਂ ਕੋਲ ਉਹ ਵੀ ਲੈ ਲਈ ਗਈ, ਇਹ ਵੀ ਲਈ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਣੀ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ, ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਹੀ। ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਪਰਿੰਦੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੜੀ ਬੜੀ ਦੂਰੋਂ ਰੱਖਿਆ ਤਾਂ ਹੋਵੇ ਤਾਂ, ਔਰ ਕਿੰਨੇ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੋਂ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਵੀ ਹੁਣ ਆਸ ਡਰ ਗਏ ਨੇ, ਔਰ ਰਸ਼ੀਆ ਤੋਂ ਚਿੜੇ ਆਉਂਦੇ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਵੀ ਗੁਜਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕੋਈ ਚਿੜਾ ਛੱਡਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਿੜਾ ਖਾ ਜਾਂਦਾ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹ ਡਿਗਰ ਵੇਲੇ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਦਿਨ ਢਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਨਹਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਠੰਡੀ ਹਵਾਵਾਂ ਦਾ ਤੇ ਰਾਤ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਵੀ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਬੜਾ ਜਸਾਨਾ ਇੱਥੇ ਡਹੀ ਕਰੇਗਾ ਸੀ ਉਹ ਜ਼ਮਾਨਾ ਜਿਹਾ, ਹਾਂਜੀ, ਬਸ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ, ਯਾਨੀ ਕੁਦਰਤੀ ਏਸੀ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਜੀ ਏਸੀ ਨਾਲ ਵੱਧ। ਤੇ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਵੀ ਬੜੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਨਾਲ ਪਿੰਡ ਪਿੰਡ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਬਦਲ ਜਾ, ਤੇ
ਬੜਾ ਪਰਸਕੂਨ ਮਾਹੌਲ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੀ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦਾ ਹਰ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਜੀ ਗੱਡੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ लेकिन चलो असीं इह कह सकदे आ कि अज दे दौर दे अंदर भी इत्थे कुदरती जिहड़ा मंजर है उह पाया जांदा है। बेशक जी बिलकुल इह भी है भाजी, मैं समझना कि आ भी खुशकिस्मत ने लोक जिन्हां ने इत्थे घर बनाए। हुण वेखो ना मझां दा इक इजड़ जिहड़ा आ रिहा है, बकरियां दे इजड़ भी लंघदे ने ते मझां आ रहियां ने नहर वाले नाल ही स्कूल है। उस अब्दाल दा जिहड़ा वेखो जी मोहल्ले वकूल बहुत जबरदस्त है, नहर दे उत्ते आवां और असीं हुण जिथे मर्जी टुर जी अमरीका नूं लै जाओ, असीं इह चीज़ भुल नहीं सकते जो साडा बचपन गुजरिया। और ये खूबसूरत ठंडे पानी ट्यूबवैलों का पानी, यानी उसने आख्या मैं पिंड चो निकलिया पर पिंड नहीं मेरे चो निकलिया। बिल्कुल बिल्कुल बेशक जी, अगर नवी जनरेशन जो भाई निकल जाए लेकिन असी ये नहीं भुल सकते। सानू तो सच्ची गल इस पिंड की गलियां जड़िया ने भी उन्होंने भी खुशबू ही किस्म की आँदी है, वह भी सू चंगी लगती है। तो लेकिन टाइम बदल रहा और पर नेचर की हिफाजत करना जरूरी है, यह सब का फर्ज है। और पंजाब के वसेब न अगां वधाने लई जरूरी है कि तारीख नूं महफूज किया जाए, जिस तरह हुण असीं वीडियोज़ बना रहे हैं तारीख नूं महफूज करन दा एक ज़रिया। नेचर का ये कि हुण इत्थे काफ़ी हद तक नेचर महफूज है, तो जो अभी बाहर जो वेहने के बड़ी तेजी नाल तब्दीली आ रही है, इनवायरमेंट चेंज इन्नी तेजी नाल पोल्यूशन के मसाइल पैदा हो रहे हैं, तो इत्थों तक भी ये असरात ना पहुँच जाए लेकिन पंजाब दे इस वसेब बारे आरफ खड़ी शरीफ मियां मोहम्मद बख्श साहब ने जड़ा कहा सी कि हवा इस दी है गर्मी विच भी दिल खा अजायब नीर ठंडे साया वाह वाह डिठे कई मुलक अंदर जाग ते खाब ना डिठा मिसल हुसन आबाद पंजाब। लेकिन वो पंजाब नहीं रहा, लेकिन फिर भी चलो असीं इहनूं इहदे लई तगड़ो कर सकने आ, इस चीज़ को हाईलाइट किया जाए, नेचर महफूज किया जाए। ये जो कारण है बेशक बनाओ तरक्की करो लेकिन हदादा ना जे ये पोल्यूशन तो बचाओ, पानी नू ये आबो हवा नू बचाओ, नेचर रहेगी। देखो ना जी कोयल कूक रही है, हाँ जी चढ़ बागें कोयल कूक दी नित सोज अलम दे फूक दी, बाबा बुल्ले शाह ने आख्या सी। ऐ कोयल दी दूरों आवाज आई, आवाज आई सी ते तुसी ये वेख सकदे हो कि ये हुण आवाज तुहानू शहरां च ते नहीं लभदी। देखो जी हवा बील जिहड़ी है किनारे बगले बैठे ने अपने रिजक लई इत्थे आउंदे ने। और अगर जे मछली हुण ओह भी खत्म कर दित्ती गई है, पिछे भी शिकार होण लग पिया और कैमिकल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा साढ़े नहीं तो अगर साढ़े नक्या खालों मच्छी आँदी करती थी, तो वो गल तो नहीं रही मरगाबी आँदी करती सी, मच्छी बेबा आँदी सी और लेकिन शिकार भी ज़्यादा हो गया, चीज़ा खत्म हो जा रही आसा आसा। और जरूरत इस गल की है कि पाबंदी लाई जाए, दरख्तों के कटन से पाबंदी लानी चाहिए। मैं समझना मतलब जी अज भी जो लैंडस्केप सू नज़र आ रहा है मेरा पंजाब का बेहतरीन लैंडस्केप, बेहतरीन लैंडस्केप यही पंजाब जी समझ लो, पंजाब इट्स फेस ऑफ पंजाब कह सकते। और ये चीज़ इनू जरूरत एक गल की है जी कि इनू मतलब गवर्नमेंट इधर तवज्जो देवे और चीज़ा जो महफूज करे। और मैं समझना कि यूनियन कौंसल लैवल से गवर्नमेंट मजबूत होनी चाहिए और बंद किया जाए, उन्होंने एक रोडमैप होना चाहिए। तो यह सारी चीज़ें दरख्त अगर कटना है तो यूनियन कौंसल जस लाई जाए, अगर नवी कंस्ट्रक्शन करनी है हम सड़क ने वेखो जी सड़क के मतलब कि पिंड लंबे हो गए, लेकिन इस लिहाज न कि सड़क के इनक्रोचमेंट इन्नी हो गई है कि सफर जोड़े ने लंबे हो गए, उत्थे ना कम्यूनीकेशन ईजी नहीं रही होना कहना, अगे सो ईजी सी कच्चे पे सन लेकिन ऐसा नहीं सी, हम सड़क के उत्ते कमर्शियल एक्टिविटी शुरू हो गई। अंग्रेज और जो हूँ इतने जनाब सड़क के उत्ते सब कुछ आता है, अद्धा कारोबार सड़कों का आता है, जो अद्धा कारोबार सड़कों का होगा तो फिर ये तमाशा तो लगेगा, सड़क टुटन गया सड़क टुट दियां ने ते उन्होंने उच्चा करते हैं और सीवरेज नहीं सही करना, फिर मकान नीवे हो जाते हैं, मकान उच्चे करते दुकाना उच्च करते हैं, सड़क नीवी हो जाए। ये मतलब कि चूहे बिल्ली का खेड जोड़ा जी जारी सारी है, यू खत्म करना चाहिए। और मैं समझना अगर इख्तियार नीचे तक दे जान ते बेहतरी आ सकती है। बहुत वधिया जी, बिल्कुल।
लो जी है नहर अपर चनाब अबदाल दे नेड़े जिहड़ा पुल है उहदा एक पासा इत्थों नज़र आ रहा है। बहुत सुहाना वधिया मंजर है, कोयल भी कूक रही है, चिड़िया की आवाज़ भी आ रही है। तो अज दा जिहड़ा असीं इत्थे डाकूमेंट्री बनाई है वीडियो इस पिंड की, बहुत वधिया काम रहा जी, बहुत सोहना। तो रब रखा ते अल्लाह बेली।